দেখতে পাচ্ছিস, একটু মেসেজ করবি না? যে পার্টটা ডিসকাস করছিলাম সেটা দেখবি, যতটা হয়েছিল এখান থেকে কন্টিনিউ করছি, দেখবি। লাস্ট যে পার্টটা বুঝাচ্ছিলাম সেটা হচ্ছে এটা, এটা একটা ট্রায়াঙ্গেল, ট্রায়াঙ্গেল, এটা ট্রায়াঙ্গেলের মধ্যে এই লম্বাটা কি হচ্ছে, এটা হচ্ছে আমার পি। পি মিন্স হচ্ছে পারপেন্ডিকুলার, যেটা বাংলায় আমি বলছি লম্ব। এই পার্টটা হচ্ছে আমার বি, বি মিন্স হচ্ছে বেস, বেস হচ্ছে আমার ভূমি। অ্যান্ড এইচ হাইপোটেনিয়াস, যেটা বাংলায় হচ্ছে আমার অতিভুজ। এই পার্টটাকে আমরা বলবো সাইন, ইস পার্টকে আমরা কে বলেন বউ, ইস পার্টকে আমরা বলেঙ্গে সাইন থিটা। তো সাইন মিন্স কে হোক, সাইন মিন্স পি সি এইচ, সাইন হচ্ছে তাহলে আমার পি বাই এইচ, হচ্ছে আমার লম্ব বাই অতিভুজ। ইয়ালা পার্টকে আমরা বলেঙ্গে কস, তাহলে কস মানে কি হচ্ছে আমার বি সি এইচ, তো কস হবে আমলোক কে লিয়ে বি বাই এইচ, কস হচ্ছে তাহলে আমার ভূমি বাই অতিভুজ। এই পার্টটা হচ্ছে আমার ট্যান, তাহলে ট্যান মানে কি হচ্ছে আমার পি বাই বি, ট্যান কোন পি সি বি, পি মানে হচ্ছে আমার লম্ব। তো হাম লোক ইহা সে ক্যা সিখ পায়ে, সাইন মিন্স পি বাই এইচ। তো জব ভি কোশ্চেন দেখা সাইন থিটা, হাম লোক ক্যা পাঠায়েঙ্গে পি বাই এইচ, মানে লম্ব বাই অতিভুজ। কস বলনে সে হাম লোক পাঠায়েঙ্গে বি বাই এইচ, কস মানে ভূমি বাই অতিভুজ। যখন কোশ্চেন দেবে ট্যান, ট্যান মতলব পি বাই বি, পারপেন্ডিকুলার বাই বেস, ট্যান হচ্ছে আমার লম্ব বাই ভূমি, ট্যান কি হচ্ছে আমার লম্ব বাই ভূমি। ই হো গিয়ে এক কনসেপ্ট, ইসকো ছোড় কে আজ এক হাম দুসরা কনসেপ্ট সমঝা রে, কনসেপ্ট নাম্বার টু পাইথাগোরাস রুল, ও যেটা হচ্ছে বাংলায় পিথাগোরাসের রুল। কি রুল ছিল, যে ইসকা নামে পি পারপেন্ডিকুলার, ই হো গিয়ে বি বেস, অ্যান্ড ই হো গিয়ে হাইপোটেনাস। উসকা রুল থা ইসকা স্কোয়ারিং পি স্কোয়ারিং প্লাস ইসকা স্কোয়ারিং বেস স্কোয়ারিং ইকুয়াল ইসকা স্কোয়ারিং, কেতনা হো গিয়া এইচ কা স্কোয়ারিং। পিথাগোরাসের রুল ছিল লম্ব স্কোয়ার সব প্লাস ভূমি স্কোয়ার ইকুয়াল হচ্ছে অতিভুজের স্কোয়ারিং। তো বাবু আজ যে পাঠ হম সমঝানে যা রে, কুছ ভ্যালু হম বোল দেঙ্গে তুমলোকা গাঁ মে, উস ভ্যালু কো জেক্সপো এগজাম কে লিয়ে ভ্যালু কো আচ্ছা সে ইয়াদ কর লো। জেসে ভ্যালু হো গিয়া থ্রি ফোর অ্যান্ড ফাইভ, ভ্যালু কিতনা হো গিয়া থ্রি ফোর অ্যান্ড ফাইভ, চলো তো ইয়ালে কিতনা থ্রি ইয়ালা ফোর ইয়ালা ফাইভ, দেখো গে আগে ইসকা স্কোয়ারিং করোগে নাইন, ইসকা স্কোয়ারিং করোগে সোলা, ইসকা স্কোয়ারিং করো দোনো কো জোড়নে সে লাস্ট কা ভ্যালু হাম লোক কো মিল গিয়া না। তো বাবু আজ তক কোই কোশ্চেন দিয়া জহাঁ পর দিয়া তিন আর পাঁচ হাম ডাইরেক্টলি চার কো বঠা দেঙ্গে, কোশ্চেন মে দিয়া ফোর অ্যান্ড ফাইভ
हम लोग 3 को बढ़ा देंगे, क्वेश्चन में दिए 3, 4 हम लोग 5 को बैठा देंगे। तो इस वैल्यू को याद करना। सिमिलरली इसका साथ और एक वैल्यू, 3 का डबल करो 6, 4 का डबल करो 8, 5 का डबल करो 10, इसको भी याद करेंगे। क्यों? 6 के लिए कितना होगा 36, इसके लिए कितना होगा 8 के लिए 64, अगर जोड़ देंगे होगा कितना 100। 100 किसका वैल्यू? 10 का स्क्वायर। इसका 3 गुना करो 9, इसका 3 गुना करो 12, इसका 3 गुना करो 15, हम लोग इसको भी याद करेंगे। तो इसको छोड़ के और एक दूसरा वैल्यू बता रहे, जो वैल्यू को भी हम लोग याद करेंगे। वैल्यू हो गया 5, 12 एंड 13। वो तुम लोग का जेक्सपो एग्जाम में इतना भी टाइम सबको नहीं मिलेगा कि तुम लोग कोई क्वेश्चन का लॉन्ग कार्ड सॉल्व करोगे, तुम लोग को विद इन सेकेंड्स क्वेश्चन को सॉल्व करने होगा। तो इस वैल्यू को भी याद करना 5, 12 एंड 13। देखोगे 5 के लिए कितना आएगा 25, 12 के लिए कितना आएगा 144, अगर जोड़ देंगे 169, किसका वैल्यू 13 का स्क्वायर। मतलब जो भी वैल्यू हम यहाँ पर लिख दिए वैल्यू टोटली सेटिस्फाइड वैल्यू। फिर इसको डबल करो 10, इसको डबल करो 24, डबल करो 26। तो वो इस तरह बहुत सारे वैल्यू है, अगर वैल्यू को याद कर लोगे तो एग्जाम हॉल में क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो ये था कुछ वैल्यू, वैल्यू को अच्छे से याद करो। और वैल्यू कौन क्वेश्चन में कहाँ काम लगेगा, हम क्वेश्चन में आ रहे हैं, तुम लोग एक एक करके सबको समझ में आ ही जाएगा। ठीक है, चलो हम क्वेश्चन पे आ रहे हैं। एक जो क्वेश्चन दिया था तुम लोग, हम व्हाट्सएप ग्रुप में पीडीएफ को भेज देंगे, पहले भी क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन दिया था साइन थीटा का वैल्यू 3/5 होने से कॉस थीटा प्लस साइन थीटा टेन थीटा प्लस शेक थीटा इक्वल क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन दिया साइन थीटा इक्वल 3/5 होने से कॉस थीटा प्लस साइन थीटा टेन थीटा प्लस शेक थीटा का वैल्यू कितना, वो अभी हम समझा दिए ना। साइन मीन्स ये ना, ये अलग 3, अगर ये अलग 5 होगा तो इसका वैल्यू कितना होगा 4। अभी हम बोल दिए जैसे इसको याद कर लो। अब कॉस मतलब हम पिछला पेज में समझा दिए, कॉस मतलब क्या होता है B/H, साइन क्या होता है P/H, टेन क्या होता है P/B, सेक क्या होता है, बस सेक होता है कॉस का उल्टा, सेक होता है कॉस का उल्टा, अगर इसको उल्टा कर देंगे H/B। ठीक है, चलो अब वैल्यू को बढ़ाओ। तो ई हो गया हम लोग का लिए P, ई हो गया हम लोग का लिए B एंड ई हो गया हम लोग का लिए H। तो B का मान कितना, B का मान आ गया 4, H का मान कितना 5, P का मान कितना 3, H का मान कितना 5, P का मान कितना 3, B का मान कितना 4, H का मान कितना 5, B का मान कितना 4। तो इसको अगर हम लोग LCM कर देंगे, ऊपर में कितना होगा 4 + 3/5, नीचे कितना होगा 3 + 5/4। इसको लिखो 4 × 3 = 7/5 इंटू, इस वैल्यू को उल्टा कर दो। उल्टा करने से क्यों, नीचे था ना, जब ऊपर गया क्या होगा वैल्यू उल्टा, अगर उल्टा होगा तो 4 कहाँ जाएगा ऊपर, नीचे कितना गया 3 + 5।
जिस क्वेश्चन आंसर हो गया 7/3। ठीक है, हम लोग इसी तरह अरे क्वेश्चन है उसमें भी आ रहे हैं, दो तीन क्वेश्चन देख लो, दो तीन क्वेश्चन देखने के बाद तुम लोग का जो भी डाउट है वो डाउट आई थिंक क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन दिया था साइन थीटा इक्वल 12/13 होने से 13 साइन थीटा प्लस 5 शेक थीटा बाय 5 टेन थीटा प्लस 6 कोशिक थीटा, इसका वैल्यू कितना होगा? वो साइन कितना 12/13 ना, टी हो गया 12, ये हो गया 13। वो तुम लोग को अभी हम बोल दिए जो भी वैल्यू होगा कुछ वैल्यू को याद करने के लिए, अगर ये वाला 12 ये वाला 13 तो ये वैल्यू कितना होगा 5। क्यों? हम तुम लोग को बोल दिए थे 5, 12, 13 दिया था, तो हम लोग डायरेक्टली किसको बढ़ाएंगे? हम लोग डायरेक्टली बढ़ाएंगे 5 को। हम क्या किए यहाँ पर 5 को बैठा दिए। अब चलो क्वेश्चन में आ रहे, वो साइन मतलब क्या होता है? साइन तो कितना होगा 12/13। सेक क्या होगा? कॉस का उल्टा, कॉस कितना 5/13, इसको उल्टा कर दो। चलो नीचे 5 बढ़ा दिया। वो टेन क्या होता है? P/B 12/5 6। कोसेक क्या होता है? साइन का उल्टा, साइन का उल्टा मीन्स साइन था ना, इसको उल्टा कर दो। वैल्यू को बैठा दिए, 13 से 13 को हम काट दिए, 5 से 5 को काट दिए, 5 से 5 को काट दिए, 6 से ऊपर में कितना चल गया 12+13 25। नीचे कितना हुआ 12+13/2। बहु आगे इसको हम कैलकुलेट करेंगे कितना होगा, दो 24+13 24 और 13 कितना 37। इसको उल्टा करके लिखो, हम उल्टा करके लिखेंगे, कैसे लिखेंगे हम लोग 25 × 2/37। तो 25 में कितना हो गया 50/37। ये हो गया इसका एक्चुअल आंसर। आई थिंक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, अगर डाउट भी होगा वो हम ऑलरेडी वीडियो डाल चुके, इसका वीडियो भी प्रीवियस वीडियो में है, उसको देख लो, डाउट भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे। ओ ये एक दूसरा टाइप का क्वेश्चन देखना, टेन थीटा का वैल्यू दिया 5/7 होने से 5 साइन थीटा 7 कॉस थीटा 7 साइन थीटा 5 कॉस थीटा का वैल्यू दिया। वो देखो इसको हम लोग एक दूसरा रूल में जाएंगे, क्यों? टेन दिया 5/7, वो टेन अगर दिया 5/7 तो 5/7 का देखो कोई भी रूल यहाँ पर हम मेंशन नहीं किए थे, ताकि क्वेश्चन टेन से देता है हम लोग इसको इस तरह सॉल्व नहीं करेंगे। टेन मीन्स क्या होता है? साइन थीटा बाई कॉस थीटा। टेन मीन्स साइन बाई कॉस, तो काम करो
साइन का वैल्यू बढ़ाओ 5, कॉस का वैल्यू बढ़ाओ 7। साइन का वैल्यू कितना बढ़ेंगे हम लोग 5, कॉस का वैल्यू बढ़ा दो 7। क्यों? 10 मीन्स साइन बाय कॉस, साइन हो गया 5, कॉस हो गया 7। वो जहाँ जहाँ साइन था वहाँ पर बैठा दो 5, जहाँ कॉस था बैठा दो कितना 7, चलो 5। साइन का मान कितना 5, कॉस का मान कितना 7, 7। साइन का मान कितना 5, कॉस का मान कितना, भल को बैठा दिया, कैलकुलेट कर दो 25 प्लस 49 35, तो ऊपर में कितना आ गया, ऊपर में आ गया 74 by, आंसर कितना आ गया 74 by 75। ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। वो भी एक दूसरा क्वेश्चन में आ रहे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, क्वेश्चन को अच्छे से देखो। 5 cos theta प्लस 12 sin theta, 13 होने से tan theta का वैल्यू क्या होगा? 5 cos theta प्लस 12 sin theta, 13 होने से tan theta का वैल्यू कितना होगा? वो 13 से ना इसका शॉर्टकट देखो, इसका हम लोग लॉन्ग कट में नहीं जाएंगे। तुम 13 से बोथ पार्ट को डिवाइड करो, डिवाइड किए वो इस वैल्यू को तुम पकड़ लो कॉस का मान, किसका मान, कॉस का मान। तो कॉस का मान कितना होता है 5/13, कॉस मीन्स बी बाई एच, मैंने कॉस मान भूमि बाई होती भूज 5/13। साइन मैंने कह दो, अब इसको पकड़ लो साइन का वैल्यू 12/13, साइन मीन्स पी बाई एच, तो ये कितना हो गया 12/13। वो मान इसको हम बोले थे याद करने के लिए 5/12/13 मान आ गया ना, टोटली सेटिस्फाइड ना। टेन का मान कितना, टेन क्या होता है ये ला भाई ये ला ना, और टेन का डायरेक्टली मान हो गया 12/5। टेन का डायरेक्टली मान कितना हो गया, टेन का डायरेक्टली मान हो गया 12/5। आई थिंक डाउट नहीं होना चाहिए। चलो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आ रहे, सेम क्वेश्चन दिया, 4 cot थीटा इक्वल 3, देन साइन माइनस कॉस, साइन प्लस कॉस। 4 cos थीटा 3 होने से साइन माइनस कॉस थीटा, साइन प्लस कॉस थीटा का वैल्यू कितना होगा? चलो वो 4 को बाई करो, अगर 4 को बाई कर देंगे cot थीटा इक्वल 3/4। वो cot मीन्स क्या होता है, cos थीटा बाय साइन थीटा 3/4। cos का मान कितना आ गया 3, साइन का मान कितना आ गया 4। हम क्या किए, 4 cot थीटा इक्वल 3, 4 को बाई करो cot मीन्स 3/4, cot मीन्स cos बाय साइन, तो cos का मान कितना 3, साइन का मान कितना 4। मान को क्वेश्चन में बढ़ा दो, मान क्वेश्चन में बैठाएंगे साइन का मान कितना 4, कॉस का मान कितना 3, साइन का मान कितना 4, कॉस का मान कितना 3। कितना हुआ 4-3 1, 4+3 साइन का मान 4, कॉस का मान 3, साइन का मान बैठाओ 4, कॉस का मान बैठाओ 3, तो 4-3 साइन प्लस कॉस 4+3, 4-3 1, 4+3 7, आंसर कितना आ गया 1/7, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। एक क्वेश्चन दिया मुझे, क्वेश्चन दिया टेन थीटा इक्वल एक्स बाई वाई देन एक्स कॉस थीटा माइनस वाई साइन थीटा, एक्स कॉस थीटा प्लस वाई साइन थीटा। ये क्वेश्चन दिया टेन थीटा इक्वल एक्स बाई वाई होने से एक्स कॉस थीटा माइनस वाई साइन थीटा, एक्स कॉस थीटा प्लस वाई साइन थीटा, इसका वैल्यू कितना होगा? वो साइन मीन्स क्या होता है? टेन मीन्स साइन थीटा बाई कॉस थीटा, सही ना? तो साइन का मान कितना हो गया एक्स, कॉस का मान कितना हो गया? साइन का मान एक्स, कॉस का मान वाई। चलो वैल्यू को बढ़ाओ, एक्स कॉस का मान कितना? वाई। साइन का मान कितना? एक्स, नीचे होगा एक्स वाई प्लस एक्स। भाई बात बोलो, यहाँ पर भी एक्स वाई, यहाँ पर भी एक्स वाई ना, दोनों कट गया ना, तो जीरो बाई समथिंग जीरो बाई समथिंग आंसर कितना होता है? जीरो बाई समथिंग करने से आंसर ऑलवेज होता है जीरो। क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है? एक क्वेश्चन पे आ रहे, क्वेश्चन देखना। sec थीटा इक्वल एक्स बाई वाई को ऑप्शन दिया मुझे एक्स इक्वल वाई, एक्स ग्रेटर देन इक्वल वाई, एक्स ग्रेटर देन वाई, एक्स लेस देन वाई, व्हिच वन इज द करेक्ट? क्वेश्चन दिया व्हिच वन इज द करेक्ट, इस चारों में से किसका कौन सा ऑप्शन सही है? वो इसको करने के लिए कॉन्सेप्ट देखो, अगर sec थीटा होगा एक्स बाई वाई, अगर sec को हम लोग उल्टा कर देंगे, हम लोग कह सकते हैं cos theta इक्वल y by x, sec को उल्टा किए cos, x by y को उल्टा किए y by x। वो cos means क्या होता है? b by h ना, तो लिखो इसको b by h। वो b by h means base by hypotenuse। वो हम लोग को बचपन से एक बात पता है, कोई भी ट्राइंगल का जो ये वाला साइड ये ऑलवेज मैक्सिमम होता है, ये हम लोग को बचपन से बताएं, जो इसका लास्ट पार्ट ये ऑलवेज क्या होता है? ये ऑलवेज होता है मैक्सिमम। तो वो यहाँ पर मैक्सिमम कौन होगा? एच एक्स होगा बड़ा, वाई होगा छोटा, एक्स होगा बड़ा, वाई होगा छोटा, इसका आंसर क्या होगा? एक्स बड़ा मतलब एक्स ग्रेटर देन वाई। बुझाते बोलना, चलो हम लोग आ रहे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। वो तुम लोग का जेक्सपो सिलेबस में दो इस तरह क्वेश्चन है जो कभी भी चेंजेस नहीं होगा। इस दो क्वेश्चन का हम लॉन्ग कट नहीं जाएंगे, डायरेक्ट शॉर्टकट समझा दे रहे, इसका आंसर को जेक्सपो एग्जाम के लिए अच्छे से याद करना। 9/cos² θ + 4 cot²θ। इस क्वेश्चन को हम लोग एग्जाम हॉल में कैसे याद करेंगे देखो। इस क्वेश्चन में सबसे मैक्सिमम वैल्यू है कितना? अगर इस क्वेश्चन हम लॉन्ग कट में जाएंगे तो इसका लॉन्ग कट बहुत ज़्यादा लेंदी होगा।
तो हम लोग जेक्सपो में इतना टाइम हम लोग को नहीं मिलेगा, तो कुछ ट्रिक्स बता दे, इसको याद रखना ठीक है। इस क्वेश्चन का सबसे मैक्सिमम वैल्यू है कौन, 9, 4 और 5 मैक्सिमम था 9, इसका आंसर भी होगा 9, इसको याद करना कि वो तुम लोग का लास्ट 10-12 ईयर्स में इसी तरह दो ही क्वेश्चन आया था। तो अगर मान लो ये क्वेश्चन आ गया तो हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्टली आंसर बैठा देंगे, बट अगर क्वेश्चन चेंज हुआ तो हम लॉन्ग कट में जाएंगे। चलो लॉन्ग कट भी समझा सकते, वो एक कोसेक बाई है ना, मतलब वन बाई है ना, तो अगर वन बाई कोसेक इसको अगर उल्टा कर देंगे क्या होगा, 9 साइन स्क्वायर थीटा, क्यों कोसेक का उल्टा साइन होता है, प्लस लिखो 4 कॉस स्क्वायर थीटा, वो 1 प्लस साइन स्क्वायर कितना होता है, 1 प्लस साइन स्क्वायर होता है 6 स्क्वायर थीटा, अगर इसको उल्टा कर दोगे क्या होगा कॉस, तो कितना हो गया 5 कॉस स्क्वायर थीटा, वो 4 कॉस और 5 कॉस मिला के कितना हुआ, पहले कितना है 9 को अगर कॉमन ले लोगे कितना होगा 9 into 1, 9 को कॉमन ले लो आंसर कितना हो गया 9 into 1। तो वो इतना करने का एग्जाम्पल में जरूरत नहीं है, तुम लोग चेक करना इसमें से सबसे ज़्यादा वैल्यू किसका है, जिसका ज़्यादा वैल्यू वाला आंसर बैठाना 9। वो इस तरह तुम्हारे सिलेबस में अरे क्वेश्चन है वो भी हम लिख दे रहे हैं, उस क्वेश्चन को भी देखो, 5 sec theta 1 minus sin theta sec theta माइनस, वो इस क्वेश्चन को अगर हम लोग लॉन्ग कट में जाएंगे आंसर सेम ही आएगा, इसको भी करने का जरूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा वैल्यू है किसका, 5, डायरेक्टली आंसर याद करना, इसका आंसर होगा 5। इसके भी अगर हम प्रोसेस से तोड़ देंगे तो इसका भी आंसर 5 ही आएगा, इसलिए हम नहीं किए, इसका आंसर याद करना, इसका आंसर कितना होगा, इसका आंसर होगा 5 ठीक है। अब चलो कुछ अच्छा क्वेश्चन में आ रहे, देखो 10 थीटा प्लस कॉट थीटा 2 होने से 10 थीटा माइनस कॉट थीटा इक्वल क्वेश्चन, 10 थीटा प्लस कॉट थीटा 2 होने से 10 थीटा माइनस कॉट थीटा का वैल्यू कितना होगा वो क्या 2 को हम लोग बोल सकते हैं 1 प्लस 1, 2 को हम लोग इजीली कह सकते हैं 1 प्लस 1। वो एक बात बोलो ना, अब इसके बाद क्या हम लोग कंपेयर कर सकते हैं, 10 का मान 1, कॉट का भी मान कितना 1। अब तुम बोलोगे भैया आप कंपेयर क्यों किए, वो 1 और 1 एक दूसरे का रेसिप्रोकल, मतलब एक दूसरे का उल्टा, 1 और 1 एक दूसरे का उल्टा, सिमिलरली 10 और कॉट भी एक दूसरे का रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल माना हे विपरीत, विपरीत 10 कॉट का एक दूसरे का उल्टा वैल्यू, और 1 का अगर उल्टा कर दोगे तो 1 ही आएगा, तो इधर भी रेसिप्रोकल इधर भी रेसिप्रोकल, दैट्स वाई हम इसको क्या के कंपेयर किए, फर्स्ट पार्ट टू फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट टू सेकेंड पार्ट, तो 10 का मान कितना 1, कॉट का मान कितना 1, 1 माइनस 1 ठीक है। मान लो यहां से आधे क्वेश्चन दिया, 10 थीटा प्लस कॉट थीटा दिया 2, मुझे थीटा का वैल्यू निकालने दिया, वो 2 को हम लोग बोल सकते हैं ना 1 प्लस 1। अगर हम लोग कंपेयर कर देंगे क्या होगा, 10 थीटा कितना हो गया 1, वो मुझे थीटा का मान चाहिए ना, तो 1 किसका मान होता है,
टेन, 45 का वैल्यू कितना होता है 1, 10 से अगर 10 को हम काट देंगे थीटा का वैल्यू कितना आ गया, थीटा का वैल्यू आ गया 45 डिग्री। वो अगर तुमको समझ में आ गया तो वहां पर एक ऑप्शन है लाइक करने का, कुछ ऑप्शन है देखो क्लिक कर दो, मुझे समझ में आ जाएगा। चलो अब हमारे एक क्वेश्चन में, क्वेश्चन अच्छे से देखो, क्वेश्चन क्या दिया, साइन थीटा इंटू कॉस थीटा इक्वल हाफ, देन साइन थीटा माइनस कॉस थीटा इसका होल स्क्वायर कितना होगा। साइन थीटा इंटू कॉस थीटा हाफ होने से साइन थीटा माइनस कॉस थीटा इसका होल स्क्वायर कितना होगा। वो हम लोग क्या करेंगे देखो, दो को क्रॉस होना करो, क्रॉस होना करेंगे टू साइन थीटा कॉस थीटा इक्वल वन, दो को क्रॉस होना किए टू साइन थीटा कॉस थीटा इक्वल वन। वो भी इसका फॉर्मूला क्या होगा, इसका फॉर्मूला होगा देखे लग रहे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, फॉर्मूला क्या होगा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी, फॉर्मूला क्या हो गया ए माइनस बी का होल स्क्वायर, फॉर्मूला क्या हो गया ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी। वो भी इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका वैल्यू कितना होता है कि हम लोग पहले बहुत दिन पहले 19 में फॉर्मूला में किए थे, इसका वैल्यू होता है 1। एक रूल साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर का वैल्यू होता है 1 रूल, वो इसका वैल्यू कितना 1 माइनस 1। आई थिंक इस क्वेश्चन में भी किसी का प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन आ रहे हैं हम लोग नेक्स्ट, तुमको क्वेश्चन दिया मिनिमम वैल्यू निकालो, क्या क्वेश्चन दिया मिनिमम वैल्यू निकालो किसका, 4 टैन स्क्वायर थीटा 9 कॉट स्क्वायर थीटा का। मुझे क्वेश्चन दिया 4 टैन स्क्वायर थीटा प्लस 9 कॉट स्क्वायर थीटा का एक मिनिमम वैल्यू निकालो। वो जब भी इसका मिनिमम वैल्यू निकालने देगा ना, हम लॉन्ग रन में जाएंगे तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा, टाइम बहुत ज़्यादा। एक फॉर्मूला समझाए रहे, फॉर्मूला टैन और कॉट के लिए एप्लीकेबल होगा, फॉर्मूला हो गया 2 रूट ओवर ऑफ ए इंटू रूट ओवर ऑफ बी। 2 रूट ओवर ए मीन्स इसको पकड़ लो ए एंड इसको पकड़ लो बी, 2 रूट 4 मीन्स 2 रूट 9 मीन्स 3। अगर क्वेश्चन देता है 4 टैन स्क्वायर थीटा प्लस 9 कॉट स्क्वायर थीटा, इसका आंसर कितना होगा, इसका मिनिमम वैल्यू होगा 12। इसको अच्छे से याद करना, क्यों, ये हो गया रूल सिर्फ इसी क्वेश्चन के लिए, सबके लिए रूल लेके नहीं है, सबके लिए रूल अलग, इसी क्वेश्चन के लिए रूल ये अलग, 2 रूट ए इंटू बी। तो इसको हम लोग का काम है इसको अच्छे से याद करना। सिमिलरली अगर अरे क्वेश्चन दिया मैक्स वैल्यू, क्वेश्चन दिया ए साइन एक्स प्लस बी कॉस एक्स का मैक्स वैल्यू, इसका आंसर कितना होगा, अगर इसके मैक्सिमम वैल्यू देता है इसका आंसर होगा रूट ओवर ऑफ अगर क्वेश्चन दिया मैक्स वैल्यू, इसका आंसर क्या होगा, ए के लिए रूट ओवर ऑफ ए स्क्वायर और बी के लिए रूट ओवर ऑफ बी स्क्वायर, ये होगी इसका आंसर। मान लो क्वेश्चन चेंज हुआ, क्वेश्चन दिए इस तरह
थ्री साइन एक्स फोर कॉस एक्स, जिसका मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा, क्या करें हम लोग, रूट ओवर ऑफ तीन का स्क्वायरिंग, एक का स्क्वायरिंग किया था ना, तो तीन का स्क्वायरिंग नाइन, चार का स्क्वायरिंग सोलह, हुआ कितना पच्चीस, पच्चीस मीन्स ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए, आर साइन थीटा इक्वल सात बाई दो, आर कॉस थीटा इक्वल सेवन रूट थ्री बाई टू, तो आर एंड थीटा का वैल्यू कितना होगा, आर साइन थीटा इक्वल सेवन बाई टू, आर कॉस थीटा इक्वल सेवन रूट थ्री बाई टू, तो आर एंड थीटा का वैल्यू कितना होगा। प्रोसेस देखो, वो इस पार्ट से इस पार्ट को डिवाइड करो, अगर हम डिवाइड करेंगे कैसे लिखेंगे, ठीक है, आठ से काट दिए, दो से दो काट गया, सात से सात काट गया, साइन बाय कॉस ऊपर में कुछ नहीं तो वन, नीचे रूट थ्री, पहले किसका मान टेन थर्टी का मानना, टेन से टेन को काट दो, थीटा का माना गया थर्टी, मुझे किसका मन चाहिए, आर का भी मन चाहिए, तो इसको लिखो, चलो आर साइन थीटा सात बाई दो, आर साइन थीटा का मन कितना, आर साइन थर्टी का वैल्यू कितना, हाफ सात बाई दो, दो से दो कट गया ना, आर का मान कितना हो गया, आर का जो मान, आर का मान आ गया सात, ये था दो क्वेश्चन, ठीक है। वो चलो आज का हम लास्ट दो क्वेश्चन में आ रहे, बाकी कल तुम लोग का सुबह सेम टाइम में क्लासेस होगा, ठीक है। क्वेश्चन दिया, कोशेक थीटा प्लस कॉट थीटा टू प्लस रूट थ्री होने से कोशेक थीटा माइनस कॉट थीटा का वैल्यू कितना, वो देखो हम कुछ नहीं करेंगे, जस्ट कंपेयर कर दो, क्या करें हम लोग, कंपेयर मतलब फर्स्ट पार्ट से फर्स्ट पार्ट, सेकंड पार्ट से सेकंड पार्ट, तो कोशेक का मान कितना हो गया टू, कॉट का मान कितना हो गया, चलो कोशेक माइनस कॉट कितना हो गया टू माइनस रूट थ्री, एक सेकंड ना, चलो आज का लास्ट क्वेश्चन, टेन स्क्वायर थीटा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा दस बाई तीन होने से टेन थीटा प्लस कॉट थीटा का वैल्यू कितना, टेन स्क्वायर प्लस कॉट स्क्वायर दस बाई तीन होने से टेन थीटा प्लस कॉट थीटा का वैल्यू कितना,
क्या करेंगे, प्रोसेस को अच्छे से देखो, इसको लिखो। दस बाई तीन को हम लोग बोल सकते हैं, तीन तीन नौ प्लस एक दस बाई तीन, तीन तीन नौ प्लस एक दस बाई तीन। एक बात बोलो, टैन और कॉट एक दूसरे का उल्टा वैल्यू, थ्री एंड वन बाई थ्री भी एक दूसरे का उल्टा वैल्यू। तो हम लोग कंपेयर करो फर्स्ट पार्ट से फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट से सेकेंड पार्ट। तो अगर कंपेयर कर देंगे टैन स्क्वायर कितना हो गया थ्री, टैन कितना हो गया रूट थ्री, टैन स्क्वायर थ्री से टैन रूट थ्री। कंपेयर करो कॉट स्क्वायर हो गया वन बाई थ्री, तो कॉट कितना होगा वन बाई रूट थ्री। ये हो गया टैन, ये हो गया कॉट। मान को बैठा दो, टैन का मान रूट थ्री, कॉट का मान वन बाई रूट थ्री। एलसीएम कितना हुआ रूट थ्री, गुना करो रूट थ्री रूट थ्री, थ्री प्लस कितना वन, आंसर हो गया फोर बाई रूट थ्री। वो सबको बोल रहे क्लासेस यहाँ पर ख़त्म हुआ, बाकी जो नेक्स्ट क्लासेस नेक्स्ट शेड्यूल तुम लोग जो व्हाट्सएप ग्रुप है उस ग्रुप में हम लोग डाल देंगे। ठीक है, चलो बाय।